एक लड़के को बचपन से ही तोते पालने का बहुत शौक था। उसने अपने लिए एक खूबसूरत तोता पाल लिया, लेकिन जैसे ही उसने वह तोता पाला, उसके बाद उसने तोते पर ध्यान देना बंद कर दिया और उसे पिंजरे में छोड़कर चला जाता था। ऐसा कुछ दिनों तक चलता रहा, लेकिन जब तोते को समझ में आ गया कि लड़का उस पर जरा भी ध्यान नहीं देता, तो मौका मिलते ही तोता पिंजरे को छोड़कर उड़ गया। फिर लड़का तोते को बहुत ढूंढने लगा, लेकिन वह कहीं नहीं मिला। अब वह लड़का पछतावा करने लगा। दोस्तों, हम इंसानों की फितरत भी कुछ ऐसी ही होती है। हमें किसी भी चीज की कद्र उस वक्त होती है जब वह हमारे पास होती ही नहीं है।